guys, welcome back to another video lecture on Arch Bionems. In today's video, we are going to discuss torsion and detorsion in gastropod. This is the last topic under phylum Mollusca. Okay? So let us start the video by defining what is torsion. So simple, अगर मैं बोलूँ, torsion is basically rotation taking place in the body of gastropods. ठीक है? अब थोड़ा detailed definition अगर अपन देखें, तो torsion is basically a process. एक ऐसा process है, which involves rotation of the visceral mass, mantle cavity in counterclockwise direction through an angle of 180 degrees on the rest of the body. तो आपको exam में definition के साथ ही start करना पड़ता answer and this is the definition you will write in your exam. तो basically अभी definition को crack out करेंगे भाई. अब clockwise direction कैसा रहता, घड़ी के हाथ में कैसा चलते, like this, right? So this is clockwise direction. Now what is anti-clockwise direction? अगर clockwise direction के opposite गया, that is anti-clockwise direction, या फिर आप counter-clockwise direction भी बोल सकते. And 180 degrees क्या है भाई? This is 180 degrees. This rotation, complete rotation from a point is 180 degrees. यहाँ से यहाँ तक will be 90, यहाँ से यहाँ तक will be 180 degrees. ठीक है? Clear है? For example, now let us consider this pen to be the visceral mass, mantle and mantle cavity of the gastropods. ठीक है, ये तीन चीज़ा इसमें है. अब ये तीन चीज़ा वो organism में 180 degrees rotation ले रहे anti-clockwise direction में. That is nothing but torsion. So these three things, visceral mass, mantle cavity of the gastropods are rotating through an angle of 180 degrees in anti-clockwise direction. Anti-clockwise direction में जा रहे हैं उन लोग. That is nothing but torsion. I hope आपको torsion का definition clear है. Now this torsion occurs during the larval development of the gastropods and this torsion will involve change in orientation of the mantle cavity and its organs. Obviously उन लोग यहाँ से यहाँ जा रहे तो there will be change in orientation of mantle and the organs present in it, right? So that was all about torsion ka definition. Starting mein you will have to start your answer like this. ठीक है, next अपन discuss करेंगे कि torsion से पहले organism कैसा था, torsion के बाद organism कैसा है. तो यहाँ पे before torsion वाले events देखो, उनकी जो mantle cavity रहती, they will open posteriorly. Now simultaneously let us observe this in the diagram. अब यहाँ पे three images है, image A, image B and image C. इमेज ए क्या है, दैट इज द ऑर्गेनिज्म बिफोर टॉर्जन. ठीक है, इमेज बी क्या है, टॉर्जन इज टेकिंग प्लेस. इमेज सी क्या है, द एनिमल आफ्टर टॉर्जन. नाउ फर्स्ट लेट अस ऑब्जर्व द इमेज ए ओवर हियर. ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व करें तो मेंटल कैविटी यहाँ लेबलिंग दिख रही, दिस इज द हेड ऑफ द ऑर्गेनिज्म. तीनों इमेजेस में हेड वहीं पर है था. ठीक है, अब हेड के पोस्टीरियर साइड में आपको यहाँ पे मेंटल कैविटी दिख रही, तो वही है फर्स्ट पॉइंट अपना, मेंटल कैविटी ओपन्स पोस्टीरियरली. नेक्स्ट टिनीडिया जो है, दैट विल पॉइंट बैकवर्ड. तो यहाँ पे आपको ये फेदर लाइक स्ट्रक्चर नजर आ रहा, नाउ दैट फेदर लाइक स्ट्रक्चर इज नथिंग बट टिनीडिया. नाउ इफ यू ऑब्जर्व द इमेज, टिनीडिया इज पॉइंटिंग बैकवर्ड, राइट. अब यहाँ पर इमेज में ऑरिकल्स तो नहीं है, बट दीज ऑरिकल्स आर प्रेजेंट बिहाइंड द वेंट्रिकल्स बिफोर टॉर्शन. ठीक है, नर्वस सिस्टम भी यहाँ पर इमेज में नहीं है, बट नर्वस सिस्टम इज बाइलेटरली सिमेट्रिकल बिफोर टॉर्शन. एंड इफ यू ऑब्जर्व द माउथ एंड एनस, दे लाई एट द ऑपोजिट एंड्स. तो यहाँ पे देखो, दिस इज द माउथ ओवर हियर एंड यहाँ पर एनस है, दे आर प्रेजेंट एट द ऑपोजिट एंड. नाउ दीज वर द थिंग्स इन द ऑर्गेनिज्म बिफोर टॉर्जन. अब यहाँ पे देखो, बी इमेज में इफ यू ऑब्जर्व टॉर्जन एंड टेकिंग प्लेस, टॉर्जन यहाँ पर हो रहा है. नाउ आफ्टर टॉर्जन ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, मेंटल कैविटी विल कम टू द फ्रंट जस्ट बिहाइंड द हेड. नाउ इफ यू ऑब्जर्व दिस इमेज ओवर हियर, सी वाला इमेज ऑब्जर्व करो, यहाँ पे 180 डिग्रीज रोटेशन हो गया. आफ्टर दैट रोटेशन द मेंटल कैविटी हैज कम टू द फ्रंट. यहाँ पर इफ दिस इज द हेड, हियर इज द मेंटल कैविटी. नाउ मेंटल कैविटी इज प्रेजेंट एट द एंटीरियर एंड. नेक्स्ट अपन किसके बारे में डिस्कस करें, टिनीडिया. नाउ दिस टिनीडिया कम्स टू लाइन द फ्रंट एंड विल पॉइंट एंटीरियरली. नाउ इफ यू ऑब्जर्व दिस फेदर लाइक स्ट्रक्चर ओवर हियर, टिनीडिया भी आगे आ गया. नाउ विल कंपेयर दिस विद द इमेज ए, इमेज ए में देखो टिनीडिया इज पॉइंटिंग बैकवर्ड, यहाँ पे टिनीडिया आगे आ गया, दैट इज आफ्टर टॉर्जन. नेक्स्ट क्या है, ऑरिकल्स यहाँ पर मेंशन नहीं है, सॉरी ऑरिकल्स इमेज में नहीं है, बट ऑरिकल्स के बारे में अपन बिफोर टॉर्जन क्या मेंशन करें, दे आर प्रेजेंट बिहाइंड वेंट्रिकल्स, बट आफ्टर टॉर्जन ऑरिकल्स आर फाउंड टू बी एट द एंटीरियर टू द वेंट्रिकल्स. तो वेंट्रिकल्स के एंटीरियर साइड में आ जा रहे ऑरिकल्स. नाउ नर्वस सिस्टम गेट्स ट्विस्टेड इन द फॉर्म ऑफ एट, तो नर्वस सिस्टम बेसिकली इज गेटिंग ट्विस्टेड एंड फॉर्मिंग फिगर एट लाइक दिस. ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम क्या हो रहा है, दैट इज टेकिंग अ यू टर्न, यू शेप का हो जा रहा डाइजेस्टिव सिस्टम एंड द एनस विल कम फ्रंट नियर द माउथ. डाइजेस्टिव सिस्टम यू शेप होने के वजह से आफ्टर टॉर्जन द एनस इज कमिंग टू द फ्रंट. नाउ इफ यू कंपेयर द फर्स्ट इमेज एंड द सेकेंड इमेज,
यहाँ पे फर्स्ट इमेज में देखो माउथ इज प्रेजेंट एट द एंटीरियर एंड, एनस एट द पोस्टीरियर एंड। यहाँ पे देखो आफ्टर टॉर्जन सब चीजें सामने आ गए, एनस भी आगे आ गया एंड यहाँ पर ट्विस्ट यू कैन सी ओवर हियर, डाइजेस्टिव सिस्टम में ट्विस्ट हो रहा है, यू शेप का हो जा रहा है डाइजेस्टिव सिस्टम, एनस इज ओपनिंग एट द एंटीरियर एंड नियर टू द माउथ। सो दीज आर द चेंजेस बिफोर टॉर्जन एंड आफ्टर टॉर्जन। अगर आपको एग्जाम में पॉइंट्स मेंशन करना है यू कैन मेंशन पॉइंट्स, अगर आपको एग्जाम में ये कंटेंट टैब्यूलेट करके मेंशन करना है यू कैन फॉर्म अ टेबल एंड राइट द कंटेंट इन द टेबल एज वेल। अगर आपको पॉइंट्स भी मेंशन करना है, टेबल्स भी मेंशन करना है, यू कैन डू दैट एज वेल टू इलैबोरेट द आंसर। देखो अभी आप स्टूडेंट्स हैं, आपको आंसर इलैबोरेट करना कैसा करना वो आपको समझाने की जरूरत नहीं पड़ना भाई, यू शुड हैव दैट एबिलिटी टू इलैबोरेट द आंसर, दैट इज व्हाट आई कैन से। ठीक है, तो आप कैसा इलैबोरेट कर सकते हैं छोटे से आंसर को, दैट शुड बी इन योर हैंड। बट पॉइंट्स जो है रिलेटेबल लिखना, नॉनसेंस पॉइंट्स एग्जाम में नहीं लिख के आना। ठीक है, तो ये जो एंटायर प्रोसेस रहता है टॉर्जन का दैट विल टेक प्लेस ओनली फॉर फ्यू मिनट्स। अब प्रिमिटिव गैस्ट्रोपोड्स में अगर अपन ऑब्जर्व करें, उनके पास दो टीनिडिया रहते, दो ऑरिकल्स रहते, दो किडनीज रहते बेसिकली। अब ये टॉर्जन क्यों हो रहा बोल के डिस्कस करने वाले अपन, सो दैट इज द रीजन वाई वी आर टॉकिंग अबाउट प्रिमिटिव आर्थ्रोपोड्स, गैस्ट्रोपोड्स सॉरी। प्रिमिटिव गैस्ट्रोपोड्स में दो टीनिडिया, दो ऑरिकल्स, दो किडनीज रहते, बट स्पेशलाइज्ड फॉर्म ऑफ गैस्ट्रोपोड्स अगर आप देखें उनके पास लाइक रियल में बोले तो दैट विल बी लेफ्ट टीनिडिया, लेफ्ट किडनी, लेफ्ट ऑरिकल, बट टोपोग्राफिकली दे आर राइट टीनिडिया, राइट किडनी, राइट ऑरिकल्स। दीज राइट स्ट्रक्चर्स विल फेल टू फॉर्म, तो ये टीनिडिया, किडनी, ऑरिकल्स जो है दे विल फेल टू फॉर्म इन द स्पेशलाइज्ड फॉर्म्स ऑफ गैस्ट्रोपोड्स। नाउ द एब्सेंस ऑफ सच ऑर्गन्स इज द कॉन्सिक्वेंस ऑफ टॉर्जन, सो दैट इज द रीजन वाई टॉर्जन इज टेकिंग प्लेस बोल के ऐसा बोला जाता है भाई। ठीक है, सो दैट वॉज ऑल अबाउट टॉर्जन। आई होप आपको टॉर्जन का प्रोसेस क्लियरली समझ में आया होगा। नाउ लेट अस टॉक अबाउट डी टॉर्जन। अब डी टॉर्जन के अंडर मैं ज्यादा पॉइंट्स नहीं इंक्लूड करी, यू कैन रिपीट द पॉइंट्स एंड राइट इन योर एग्जामिनेशन एज वेल। तो यहाँ पे डी टॉर्जन में अगर आप देखें तो नाम से अपन को एक आइडिया मिल रहा है कि टॉर्जन का रिवर्स हो रहा होगा डी टॉर्जन में, उतना समझ में आ गया अपन को। तो पहले ऑर्गेनिज्म टॉर्जन से पहले ऐसा था, आफ्टर टॉर्जन इट इज लाइक दिस, डी टॉर्जन के बाद वापस ऐसा हो जाता। तो अब यहाँ पे पॉइंट क्या है वो लेट मी रीड आउट सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड। ठीक है, सम इन सम एनिमल्स changes brought about by torsion are reversed to a certain extent, while in others, for example aplysia, complete reversion of torsion takes place. This is called as detorsion. अब थोड़े organisms में क्या हो रहा, torsion हो रहा। अब after torsion the जो भी events are taking place because of torsion they are getting reversed to a certain extent, and in some organisms complete reversal is taking place, for example aplysia. So that is nothing but detorsion. Detorsion occurs when the shell is lost or reduced. If the shell is lost, agar reduce ho gaya shell, so that is the time detorsion will occur. Now what points you can include under detorsion? Ye wale points sare you can include. डिटॉर्जन की वजह से मेंटल कैविटी विल अगेन ओपन पोस्टीरियरली, टेनिडिया विल पॉइंट अगेन बैकवर्ड्स, ऑरिकल्स आर नाउ फाउंड बिहाइंड वेंट्रिकल्स आफ्टर डिटॉर्जन, नर्वस सिस्टम बायलेटरली सिमेट्रिकल हो जाता, माउथ एनस अगेन ऑपोजिट एंड में लाई करते। सो दैट वॉज ऑल अबाउट टूडेज वीडियो गाइस, आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। ट्राई टू इनकॉर्पोरेट डायग्राम्स इन योर एग्जामिनेशन शीट इफ यू आर राइटिंग दिस आंसर। डिटॉर्जन के कंटेंट भी कैसा बड़ा कर सकते हैं मैं बताया आपको, दोस पॉइंट्स जो ऊपर लिखे वो सेम आप मत लिखो बट डिफरेंट वे में लिख सकते आप। Like that you can elaborate your answer as well. So yeah, that was it for today's video. All the best for your exam. I hope the video was helpful. If it was, give it a like. Do share it with your friends and don't forget to subscribe to our channel. Until then, take care. Bye-bye.